आज हम लोग बनाने वाले हैं एकदम नए स्टाइल में पिज़्ज़ा, वो भी माइक्रोवेव में। इसके लिए कुछ मैंने सब्जियां ली हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी क्रीम, फिर हम डालेंगे पिज़्ज़ा सॉस, टमाटो केचप। देन उसके बाद आपको इसमें डालना है 1 चम्मच ऑरिगेनो, थोड़ा सा ब्लैक पेपर, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट, और अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक, और नमक डालने के बाद थोड़ा सा ऑलिव ऑयल ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मेरे पास पनीर बचा था तो मैंने उसको भी ऐड कर दिया है। सारी सब्जियों को एक पिज़्ज़ा बेस में लगा देंगे। देन उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा चीज़ डालेंगे, ऑलिव्स डालेंगे। अब रेडी है इसे माइक्रोवेव में कुक करने के लिए। तो माइक्रोवेव का कन्वेक्शन मोड सेट करेंगे 200 डिग्री पर। इसे 6 से 7 मिनट के लिए प्रीहीट पर लगा देंगे। जैसे ही हमारा माइक्रोवेव प्रीहीट होगा, देन उसके बाद हम अपना जो पिज़्ज़ा है उसको रखेंगे। तो पिज़्ज़ा रखने के लिए सबसे पहले एक हाई रैक रखिए, फिर पिज़्ज़ा रखिए, फिर माइक्रोवेव का जो टाइम है वो सेट कर दीजिए। 20 मिनट का टाइम मैंने सेट कर दिया है। 20 मिनट में जो पिज़्ज़ा है वो बन चुका है।